धोनी की स्टंपिंग से भी तेज अगर दुनिया में कोई चीज है तो वो है विराट कोहली की रनिंग। जी हाँ, इस वीडियो को ध्यान से देखो। इसमें विराट कोहली थर्ड मैन पर एक शॉट खेलते हैं और खेलते ही 2 के लिए दौड़ जाते हैं। सामने से थ्रो आया सैम करन का, जो कि एक फास्ट बॉलर है। बॉल पकड़ते वक्त विराट कोहली ने जस्ट 1 रन कंप्लीट किया था और थ्रो करते वक्त वो हाफ क्रीज भी क्रॉस नहीं कर पाए थे। एंड जब धोनी ने बॉल को गैदर किया, विराट कोहली लाइन से देखो कितने दूर है, जबकि धोनी विकेट से बिल्कुल क्लोज। बट गेस व्हाट, कोहली वाज नॉट आउट।